अस्सलाम वालेकुम। आज आलू की पूरियाँ बना रही हैं। तो ये 1.5 किलो आलू मैंने इनको बॉईल करके मैश कर लिया है। अब इसमें जो ये सूखे मसाले हैं, ये 2 टेबलस्पून जो है ये सॉल्ट है ये इसमें, और ये मैंगो पाउडर है, ये 1 टेबलस्पून मैंने लिया था। ये इसमें 2 टेबलस्पून मैंने पिसा ज़ीरा लिया है, और 1 टेबलस्पून जो है ये पिसी लाल मिर्ची ली हैं। ये इसमें सारी चीज़ें। अब अदरक ये मैंने थोड़ी सी इसमें ज़्यादा ली है क्योंकि अदरक का टेस्ट बहुत अच्छा लगता है। अदरक, और ये 10 हरी मिर्चें हैं, हरी मिर्चें इसमें, और ये हरा धनिया। चलिए इन तमाम चीज़ों को फिर अच्छे तरीके से मिक्स कर लेते हैं। अच्छे तरीके से सब तरफ से इनको मिक्स कर लेंगे। देखिए सारी चीज़ों को अच्छी तरीके से मिक्स कर दिया है। अब ये जो सिंपल आटा है, तो जो रेगुलर देखिए सिंपल जिस तरह से आटा गूंथते हैं, इसको मैंने उसी तरीके से गूंथ के रख लिया था ताकि ये कुछ सेट हो जाए। तो चलिए फिर इसको पूरियों को बनाना शुरू करते हैं। ये देखिए इतना बड़ा मैंने डो बना लिया है। अब इसको इसमें भर लेते हैं। चलिए अब इसको इसमें भर लेते हैं। बहुत से लोग इसमें हरा धनिया और हरी मिर्ची पीस के मिला के बनाते हैं, और कुछ बघार देकर भी बनाते हैं, लेकिन ये मुझे सिंपल इसी तरह से बहुत अच्छी लगती हैं, तो मैं इसी तरह से बना रही हूँ। तो इसको इस तरह से इसमें फिल कर लीजिए, दबा दबा कर, ये इस तरीके से देखिए अब ऐसे। चलिए अब इसको बेल लेते हैं। इसको बेल लेते हैं। इसको हल्के हाथ से बेलिएगा क्योंकि इसकी फीलिंग है, अक्सर ये जो फीलिंग है ये निकलना शुरू हो जाती है। देखिए इसको मैंने बेल लिया हल्के हाथ से। तो चलिए अब इसको तल लेते हैं, तवे पर शैलो फ्राई कर लेते हैं। चलिए तब इसको थोड़ा पका लेते हैं। ये देखिए अब एक साइड से हो गई, अब इसे दूसरी साइड से भी सेक लेते हैं, फिर इसको तलेंगे। चलिए अब इसको फ्राई कर लेते हैं ऑयल डाल के। सारी तरफ से इसको सेक लेते हैं अच्छे तरीके से। देखिए ये दूसरी साइड से इसको सेक लेते हैं। ये देखिए बिल्कुल अच्छे तरीके से ये बन चुकी है। अब बाकी की भी इसी तरह से बना लेते हैं। लीजिए आलू की पूरी तैयार है। अपना ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़।